الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرس ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت قابل احترام ذی قدر و ذی وقار بزرگو بھائیو عزیزو نوجوان ساتھیو السلام علیکم اس گاؤں کا نام کیا ہے چھ چک چک نمبر چھ اور ضلع منڈی بہاؤدین کا یہ علاقہ چک چھ اور گرد و نواح سے آئے ہوئے میرے معزز مکرم دوستو السلام علیکم مجھ سے قبل میرے پیارے شاگرد حافظ مولانا منیب صاحب نے آپ کے سامنے بڑے خوبصورت انداز میں گفتگو فرمائی ہے اللہ ان کے علم عمل میں برکتیں عطا فرمائے اور دین متین کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے دوستو اللہ رب العزت نے یہ ساری کائنات اس لیے بنائی
कि मेरे बंदे मेरा तारुफ हासिल कर लें, मेरी उलूहियत खालिकियत आश्कारा हो जाए, मेरे बंदों को मेरा तारुफ हो जाए, और तारुफ के बाद मेरे बंदे मेरी बंदगी में लग जाए। अब अल्लाह का तारुफ कैसे हो? एक ये है कि आपको कोई मौलाना, कोई मुफ्ती, कोई आलिम रब का तारुफ करवाए, किसी किताब और रिसाले से आपको रब का तारुफ हो। और एक ये है कि अपने आप तक पहुंचने के लिए मालिक कायनात खुद आपको अपना तारुफ करवा दे कि मेरा बंदा मेरा तारुफ ये है। तो कौन सी सूरत ज्यादा कवी और बेहतर है? बोलो कि रब खुद अपना तारुफ करवाए कि मैं कौन हूं, मुझ तक कैसे पहुंचा जाता है, मेरी पहचान करनी है तो कैसे करनी है, किस तरह मुझे पाओगे, किस तरह मुझे पहचानोगे। अब दो बातें यहां जहन नशीन कर लें। पहली बात ये जहन नशीन कर लें कि आप रब को यूं पहचान ले कि आपको रब नजर आए, ये इस जहान में नहीं होगा। ठीक है, इसका ऐलान अल्लाह ने कर दिया युमिनून बिल गैब कि ईमान आपसे मतलूब क्या है? गैब पर बिन देखे अल्लाह को मानना है, उसका दीदार होगा, जन्नतियों को अल्लाह अपना दीदार करवाएंगे और इंशाअल्लाह हम सब रब का दीदार करेंगे। क्या मंजर होगा? अल्लाहु अकबर। साहब किराम पूछते हैं हल नरा रब्बना, अल्लाह के हबीब क्या हम अपने रब को देखेंगे? तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया हां, इन्नकुम सतरऊन रब्बकुम कमा तरऊन अल कमर लैलतल बदर, अन करीब तुम अपने रब को देखोगे और कोई परेशानी देखने में दिक्कत नहीं होगी, कोई दिक्के वगैरह नहीं लगेंगे। कमा तरऊन अल कमर लैलतल बदर, जिस तरह चौदहवीं का चांद देखने में तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होती, रब को देखोगे। और कुरान कहता है क्या मंजर होगा देखने का? वुजूह यौम इज़िन नाज़िरतुन इला रब्बिहा नाज़िरा, वुजूह यौम इज़िन नाज़िरा, कई चेहरे उस दिन तरोताजा होंगे, चमक रहे होंगे, सफेद होंगे, चौदहवीं के चांद जैसी चमक दमक होगी, मुस्तबशिरा, और क्या कर रहे होंगे? इला रब्बिहा नाज़िरा, अपने रब की तरफ देखने वाले होंगे। अल्लाहु अकबर। रब की तौहीद, नबी की मोहब्बत, नबी की सुन्नत और मोहब्बत दिल में आ जाए तो चेहरे इस दुनिया में ही हक्कानियत का निशान बन जाते हैं। ऐसा है कि नहीं? बामल आदमी का चेहरा खुद बताता है कि भाई ये कैसा है। भले रंग काला हो, उस काले रंग में भी एक कशिश और चमक और दमक और हुसन होता है। तो जब ये चेहरा रब को देखेगा और रब के चेहरे के सामने होगा, उस वक्त क्या हाल होगा?
قرآن نے کہا چمکدار ہوں گے، تازہ ہوں گے، رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، تو وہ دیکھنے کا جو منظر ہوگا وہ تو قیامت میں محشر کے بعد ہوگا، جنت میں ہوگا، لیکن اس دنیا کی بات کر رہا تھا۔ ادھر آپ نے رب کو پہچاننا ہے، رب کی صفات، رب کے اسماء کے ذریعے رب نے اپنا تعارف خود کروایا ہے اپنے قرآن میں۔ کہاں کروایا ہے؟ قرآن میں تعارف کروایا ہے۔ چک چھے کے رہنے والوں، منڈی باؤ دین والوں، آج سن لیجئے، آپ ہر نماز میں تقریباً سورت اخلاص پڑھتے ہیں، اکثر لوگ پڑھنی تو باقی سورتیں بھی چاہیے لیکن اکثر لوگ سورہ اخلاص پہ گزارا کرتے ہیں، کوئی بات نہیں، سورت الاخلاص بھی کوئی معمولی نہیں، ایک سورت ہے مگر قرآن کے 10 سپاروں کے برابر ہے۔ اللہ اکبر، قرآن کا تیسرا حصہ ہے۔ کیوں تیسرا حصہ ہے؟ اس لیے کہ یہ پوری سورت ہی رب کے تعارف پر مشتمل ہے۔ سورت ایک ہے اور 22 نام ہے سورت الاخلاص کے، اور سورت اخلاص کا ایک نام سورت المعرفت ہے۔ کیا نام ہے؟ میرا موضوع یہ نہیں ہے، میں اپنے موضوع کے لیے صرف ایک استشهاد پیش کر رہا ہوں۔ ایک نام سورت الاخلاص کا کیا ہے؟ بولو، سورت المعرفت۔ تو سورت المعرفت اس لیے کہتے ہیں اس کو کہ اس سورت کو سمجھ لے تفصیل توضیح تشریح کے ساتھ تجھے رب کی معرفت حاصل ہو جائے گی۔ تو یہ رب کی پہچان ہے، قرآن رب کی پہچان کرواتا ہے، اور قرآن اللہ کا کلام ہے۔ تو بلفاظ دیگر یوں سمجھ لیجئے کہ رب خود اپنی پہچان کروا رہا ہے، تعارف کروا رہا ہے۔ ہاں، اس کی پہچان کا طریقہ انداز مختلف ہے، کبھی اپنا تعارف کروانے کے لیے آپ کو اطراف عالم میں گھماتا ہے۔ اللہ، میری باتیں شاید نہیں سمجھ آ رہی، میں تو بالکل سادہ سی بولی بول رہا ہوں۔ کبھی آپ کو اطراف عالم نے اپنا تعارف کرواتا ہے اور کیا کہتا ہے؟ سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق۔ اللہ فرماتے ہیں ان قریب ہم دکھائیں گے ان کو اپنی قدرت کی نشانیاں، اپنی پہچان کی نشانیاں، فی الآفاق، اطراف عالم میں، اور خود ان کی جانوں میں، یہاں تک کہ ان کے لیے ظاہر ہو جائے گا کہ وہ حق ہے، اس کا کلام حق ہے، اس کا قرآن حق ہے۔ اور کبھی کبھی تعارف کرواتے ہوئے فضا کا ذکر ہوتا ہے، کبھی فضا سے نیچے آ کر پہاڑوں کا تذکرہ ہوتا ہے، کبھی زمین کا تذکرہ کرتے ہیں، پھر قریب آتے آتے اللہ آپ کو اپنا تعارف کروانے کے لیے آپ کے گھر ہی سے آپ کو آپ اپنا تعارف کروا رہے ہیں۔ گھر سے کیسے؟ فرمایا ان لکم فی الانعام لعبرہ۔ سورہ نحل کی آیات میں نے خطبے میں پڑھی، ان لکم فی الانعام لعبرہ، او میرے بندو تمہارے لیے تمہارے مویشیوں میں عبرت ہے۔ کس میں؟ دور نہیں، تیرے ڈیرے کے اوپر باندھی ہوئی تیری گائے، بکری، بھینس، اونٹنی، یہ بھی عبرت کا نشان ہے۔ یا اللہ، یہ پہچان کیسے کرواتی ہے؟ دور نہ جاؤ بندیا، اگر رب کی پہچان کرنی ہے، واقعی تو طلبگار ہے، حق تک پہنچنا چاہتا ہے، تو تیرے ہاتھ میں دودھ کا ایک گلاس بھی تجھے رب تک پہنچا سکتا ہے۔ ان لکم فی الانعام لعبرہ،
نسقیکم مما فی بطونہ, ہم تمہیں پلاتے ہیں مما اس میں سے جو ان کے پیٹوں میں ہوتا ہے, من بین فرس و دم لبنا خالصا سائغا للشاربین. ذرا قرآن کو سنیے اور لطف تو اٹھائیے. قرآن اپنے اندر ایک کشش رکھتا ہے, ایک اثر رکھتا ہے. فرمایا آپ کے ڈیرے پہ کالے رنگ کی بھینس ہے, سرخ رنگ کی گائے ہے, آدھی سرخ ہے آدھی سفید ہے. تو نے جو چارہ لایا اس کا رنگ مختلف ہے, پانی کا اپنا رنگ ہے, کھل چوکھر کا رنگ الگ ہے. یہ سارا اس نے کھایا, ایک گوندا ہوا بس ایک ذخیرہ بن گیا اس کے پیٹ میں. اب تو بھی سو گیا, زمیندار بھی سو گیا, رات کا اندھیرا ہے, تیری گائے بکری بھینس اگالی کرتی ہے, وہ منہ مار رہی ہے, اور اس کے پیٹ میں اندر اسی سارے خلط ملت ذخیرے کے اندر سے اللہ نے گوبر ایک طرف کر دیا, پیشاب دوسری طرف کر دیا, خون الگ کر دیا. یہ ساری گندگیوں کے بیچ بیچ میں جب صبح تو اٹھ کے آتا ہے, بالٹی لے کے اس کے تھنوں کے پاس بیٹھتا ہے, تو ان ساری گندگیوں کی ملاوٹ سے بچا بچا کے تیرے برتن میں اللہ لبنن خالصا, خالص دودھ ڈال دیتا ہے. کیسا دودھ؟ تو او کسانا, او جٹا, او زمیندارا, یہ دودھ کا گلاس منہ سے لگانے, منہ کو لگانے سے تھوڑی دیر پہلے اتنا سوچ لیا کر کہاں سے آیا اور کن کن پروسیس سے ہو کر یہ آیا ہے. اگر تو غور کر لے گا یقین کیجئے تو پہچان جائے گا کہ یہ سارا کچھ کرنے والا کون ہے. میں کبھی کبھی امام مالک رحمہ اللہ, امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ, یہ جو آیت ہے نا قرآن کریم کی, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم, سورہ بقرہ کی, اس آیت کے تحت امام ابن کثیر نے اللہ کے وجود پر, امام رازی رحمہ اللہ نے اللہ کے وجود پر کہ اللہ ہے, اللہ کی پہچان کہ اللہ ہے, اس پر جو دلائل قائم کیے ہیں عقل دھنگ رہ جاتی ہے. صرف غور بندہ کرے. امام احمد ابن حنبل سے کسی نے پوچھا کہ جی اللہ ہے, اس پہ کوئی دلیل؟ وہ کہنے لگے پانی کا ایک قطرہ. کیا آپ پوری پوری بالٹی پی جاتے ہیں اور کبھی نہیں سوچتے؟ کیوں؟ فکر نہیں کرتے نا, جب دماغ نہیں لڑاتے تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے. پانی کا ایک قطرہ, کہنے والے نے کہا پانی کا ایک قطرہ اللہ کے وجود کی دلیل کیسے ہے؟ کہنے لگے اللہ کے وجود کی دلیل ایسے ہے, ایک ہی قطرہ ہے, زمین میں جاتا ہے, توت کا رنگ الگ ہوتا ہے, اس کے تنے کا ذائقہ الگ ہوتا ہے, اس کے پتے کا ذائقہ الگ ہوتا ہے, اس سے نکلنے والے پھل کا ذائقہ الگ ہوتا ہے, اور یہی پانی کا قطرہ سیب کی جڑ میں جاتا ہے. پانی تو سارے درخت کو لگا ہے لیکن چھلکے کا ذائقہ الگ, بیج کا ذائقہ الگ, گودے کا ذائقہ الگ, رنگ الگ کر دیا. ایک ہی قطرہ ہے, سانپ کے منہ میں جا کے زہر بن گیا, بکری کے منہ میں جا کے دودھ بن گیا, اور ہرن کی ناف میں جا کے کستوری اور امبر بن گیا. تو میں سمجھ گیا کہ یہ ایک ہی قطرے سے یہ کرشمہ کاریاں کرنے والا اللہ ہے, اور وہ ہے, وہ کوئی ذات ہے جو کر رہا ہے, اور وہی اللہ ہے. اگر بندہ غور کرے یقین کیجئے, شاعر کہتا ہے ان لک فی کل شیء آیۃ تدل علی انک واحد,
ओ मेरे अल्लाह, हर चीज में तेरी कुदरत की निशानी है, जो पुकार पुकार के कहती है तू एक है, तू एक है। मुझे वो एक अजीब सी बात याद आ गई, आपके ये बड़े लोग तो जानते होंगे, चरखा जानते हैं ना, मैं भी इतना पुराना नहीं हूँ लेकिन कोशिश करता हूँ कि पुरानी चीज़ें कभी कभी देखने के लिए जाता हूँ, देखता हूँ कि ये क्या चीज़ होती है। मक्का मदीना मुनव्वरा के म्यूज़ियम में थे, कुछ दिन पहले उम्र के सफ़र पर था, तो मेरे साथ मेरे एक शागिर्द भी थे, वो म्यूज़ियम का चक्कर लगाने वाला जो वहाँ का गाइडर था वो चल के ले जा रहा था हमें, ये चीज़ है ये चीज़ है, तो वो कहने लगा ये नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने का मुद ऐसे होता था। तो इसने और भी ऐसे सवालात पूछ ली, कहने लगा जी ये मुद कितना होता है, तो जो गाइड कर रहा था कहता जी ये तो माँ भी नहीं पता कितना होता है। सा जिसको हमारे यहाँ ओड़ी कहते हैं, सा कहते हैं तोलने वाली, तो वो बहुत सारी चीज़ों का तारुफ, तो चरखा क्या चीज़ है, जिन जिन ने देखा है ये बड़े वो हाथ खड़ा करें, माशाल्लाह, अच्छा बड़े लोगों ने देखा जी, एक ये बुला दी है जी, हाँ सूतर कतीदा, हाँ धागा उसमें बनता है, कपड़ा बनता है, शुरू हो जाती है लकड़ी, यानी चंद लकड़ियों का मजमुआ है बस, और क्या चीज है, चंद लकड़ियों का मजमुआ है। एक बूढ़ी अब्बा रास्ते पे बैठी हुई है, चरखा काट रही है, लगी हुई है, कोई दहरिया गुजरा अल्लाह के वजूद का मुनकर, कहने लगा बूढ़ी अम्मा अल्लाह है, कहा बेटा अल्लाह है, क्या पूछा उसने, कहा जी है अल्लाह जी, दलील, कहने लगी ज्यादा दलीलें तो मुझे पता नहीं, मगर अल्लाह है दलील, मेरा चरखा, मेरा चरखा दलील है। मत तेरा चरखा अल्लाह के वजूद की दलील, कहा हाँ, कहा वो कैसे, कहा ओ सादिया ये चंद लकड़ियों की छोटी सी मशीनरी है, मैं चलाऊं तो चलती है, ना चलाऊं तो नहीं चलती, तो इतनी बड़ी कायनात बगैर चलाने वाले के कैसे चल रही है, अल्लाहु अकबर, ये चंद लकड़ियों का मजमुआ चलाने वाले के बगैर नहीं चलता, तो इतना बड़ा निजाम कायनात कोई नहीं चलाने वाला चल रहा है, नहीं जरूर चलाने वाला है। वो दहरी कहने लगा मान गया हूं अम्मा के अल्लाह है, पर इसकी दलील क्या है कि है भी एक, चलो ये तो मान गया हूं कोई चला रहा है, लेकिन इसकी दलील कि वो अकेले ही चला रहा है, वो कहने लगा ओ सादिया इसकी दलील भी मेरा चरखा, इसकी दलील भी कि एक है चलाने वाला वो भी मेरा चरखा, ने कहा वो कैसे, कमाल का चरखा है। बुढ़िया कहने लगी वो इस तरह कि जब मैं अकेले लगी हुई हूं तो ये ठीक चलता है, काम दुरुस्त हो रहे होते हैं, जब कोई और आके इसमें दखल अंदाजी करता है, बच्चे या कोई और आके बीच में हाथ मारता है, तो इसका निजाम गड़बड़ हो जाता है, जब छोटे से चरखे में कोई और मुदाखलत करता है तो निजाम इसका दरम बरम हो जाता है। कायनात का ये निजाम लाखों साल से बिल्कुल मुनज्जम तरीके से चल रहा है, और लगता है सूरज कभी गैर हाजिर नहीं होता, चांद अपने मदार से कभी नहीं हटा, दिन रात का निजाम कभी नहीं बदला, उसी तरतीब से चल रहा है। ये दलील है कि चलाने वाला एक है, ये दलील है कि चलाने वाला, अगर कोई और भी शरीक होता तो वो कहता जी आज मैं 12 बजे सूरज गुरूब कर देना है जी, तो एक ना एक दिन तो कर देता, या कोई और भी इला होता तो वो कहता जी नहीं मैं आज रात ही 12 बजे सूरज तुलू करना हूं, नहीं मेरा दोस्त कुरान आपको अपना तारुफ करवाता है अल्लाह अपनी किताब में कि ओ मेरा बंदा मेरी पहचान कर, गाय बकरी भी देख तो दूध का गिलास, मेरा तारुफ और मेरी पहचान है,
और यही सूरत नहल अगली आयत में कुरान कितना प्यारा अंदाज है, फरमाया वमिन समरातिन नखील वल अनाब, खजूरों के मेवों से और अंगूरों के मेवों फलों से, तत्तखिज़ून मिन्हु सकरन व रिज़्क़न हसना, मैंने खजूर के दरख्त में फल लगाया, अंगूर में गुच्छे लगाए, तुम क्या करते हो उसी से शराब बनाते हो, नशावर चीजें, और उसी से पाकीज़ा रिज़्क हसना भी बनाते हो। ये चीजें बनाते हो लेकिन देखते नहीं हो कि ये पैदा करने वाला कौन है, इनमें जायके डालने वाला कौन है, इनमें तासीर डालने वाला कौन है, ये नहीं देखते हो, कभी गौर किया है? बाबे इतने केले खा जाते हैं, बूढ़े कहते हैं चलो जी दन शन मारने की भी लोड़ नहीं पैंदी, हैं चला जाते हैं काम, ये जापानी फल खा लेते हैं बूढ़े बड़े शौक से क्योंकि तकलीफ दे नहीं है, लेकिन गौर किया है कि किस जात ने बनाया है? कुरान ये चीज़ें जिक्र करने के बाद आपको फ्रूट मंडी के सिर्फ सैर नहीं करवाता कुरान, बल्कि आपको कहता है इन फी ज़ालिका लआयतन लिक़ौमी याक़िलून, इसमें निशानी है, लेकिन किसके लिए? अक़ल वाली कौम के लिए जो अपने दिमाग से काम लेते हैं। ये दुनिया के नज़ारे तो यहूदी ईसाई दहरी काफिर सारे करते हैं, बल्कि कोई चांद पे पहुंच के डेरे लगाने के चक्कर में है, लेकिन अफसोस की बात है कि वो ये तो देखते हैं चांद पे जिंदगी के आसार हैं या नहीं, ऑक्सीजन मिल सकेगा या नहीं, वहाँ प्लाट लेने की भी बातें हो रही हैं दुनिया में। अजीब बात है, चांद पर गए दो चार ही आदमी हैं, अब वहाँ पर क्या हो रही है प्लाटों की खरीदो फरोख शुरू होगी, किसी को प्लाट चाहिए आप में से चक छः वालों को? तो चांद पे हमारे के दोस्त सब वो कहता है यार मैं सारी ज़िंदगी किराए के मकान में रह रहा हूँ, मुझे पाकिस्तान में कोई प्लाट ले लो, चांद वाला प्लाट मेरा तुम रख लो। यहाँ तक पहुँच गए लेकिन ये नहीं देखा कि आसमान व ज़मीन की इस फिज़ा में इस जान को सदियों से किसने मुअल्लक़ किया हुआ है, ये किसके अमर पे चल रहा है, ये किसकी ड्यूटी पे चल रहा है। कुरान कहता है लश्यम्सुल यम्बगीला अंतुद्रिकल कमर वलल्लैलु साबिकुन नहार, लश्यम्सु यम्बगीला अंतुद्रिकल कमर, सूरज को ये ताकत ये पावर नहीं है वो चांद के रास्ते में आके मुदाखलत करे, इसको रोक ले, इसको अपने काम से इधर उधर कर ले। अल्लाह वलल्लैलु साबिकुन नहार, और न ये रात दिन पे सबकत ले जा सकती है, जिस टाइम पे आना है उसी टाइम पे रात ने होना है, ये सारी चीजें चल रही हैं। कुल्लुन फी फलकी यस्बहून, ये सारी चीजें आसमानों में तैर रही हैं। सच बताओ चक्षे वालों, ये सारी चीजें मुअल्लक करने वाला मुसख्खर करने वाला कौन है? जोर से बोलो कौन है? अल्लाह ही है। और कुरान दूसरे मकाम पे कहता है ओ मेरा बंदा मेरी पहचान चाहिए, तो फरमाया व औहा रब्बुका इलन नहल अन इत्तखिज़ मिनल जिबाली बुयूतन व मिनश्शजरि व मिम्मा यारिशून, तेरे रब ने हुक्म कर दिया शहद की मक्खियों को, किसने हुक्म किया है? बाकी किसी की बात मानती हैं? बोलो, कोई कहे जी मैं वज़ीर आज़म हूँ शहद की मक्खियाँ सारे मेरे घर आ जाओ, चली जाएंगी? एक फ़कीर था कोई अल्लाह वाला, बस अपनी इबादत करता था, किसी ने बादशाह सलामत को कहा बड़ा अल्लाह वाला आदमी है, तो बादशाह भी ऐसे होते हैं अल्लाह वालों को पास बुलाते हैं, खुद जाने की जहमत हो, बादशाह जो हुए बड़े पैगाम वगैरह भेजे कि भाई आपको बादशाह सलामत बुला रहे हैं आइए,
उस अल्लाह वाले ने कहा बादशाह से, कहो भाई अपने काम से काम रख, मुझे अपने काम में लगा रहने दे, छोड़। बादशाह ने कहा जी मैं बादशाह हूं। ने कहा भाई बादशाह नहीं है, कुछ भी नहीं, जाओ काम कर। ठुकरा दी कई दावतें। बादशाह ने कहा बंदा बड़ा कमाली है, लोग मुझसे मिलने के लिए मिन्नतें करते हैं और हम उसे बुला रहे हैं, वो आता नहीं, चलो खुद चल के जाते हैं। बादशाह आया, वो बेचारा अल्लाह वाला अल्लाह अल्लाह कर रहा है, मसरूफ है, इबादत है, पास खड़े होके कहने लगे जी फकीर साहब, दरवेश साहब, मैं बादशाह आया हूं। अच्छा ये के चाहते हो? बादशाह को क्या कह रहे हैं, क्या चाहते हो? कहा जी चाहता शाता कुछ नहीं हूं, बस आपके पास मिलने आया हूं, मैं बादशाह हूं, मैंने आपसे क्या चाहना है, चाहे आप मैं दूंगा। उन्होंने कहा जी तू मेरी चाहते क्या पूरी कर सकता है, छोड़ भाई कोई बादशाह शास्ता नहीं, बस जिस चीज में तू मगन है लगा रहे, ये बादशाहियां बादशाहियां नहीं है, खेल तमाशा जाओ। उन्होंने कहा नहीं जी मैं सब कुछ कर सकता। उन्होंने कहा तू कुछ भी नहीं कर सकता। आखिर उसने मजबूर किया कि दरवेश कोई अल्लाह वाला बोल ही जाए, फिर अल्लाह वाला बोलता है तो फिर कमाल का बोलता है। उनने कहा बादशाह सलामत, फिर इतना कुछ कर, मुझे ज़्यादा नहीं चाहिए, मैं इधर इबादत करता हूँ, ये मच्छर और मक्खियाँ मुझे तंग करते हैं, इनको मना कर दो कि इसको तंग ना किया करो, मैं इबादत करता हूं, इन मच्छरों और मक्खियों को इतना समझा दो कि मेरी हुकूमत में इस अल्लाह वाले को तंग। बादशाह ने कहा जी तो मैं तो इनको नहीं मना कर सकता हूं। कहा तो चव्वल आदमी, मना तू मक्खी को नहीं कर सकता है और तू कहता है मैं क्या हूं, बोल, मैं मुतालबा कर, मैं पूरा करता हूं। हमारा भी कुछ ऐसा ही हाल है, हाल डेंगी का भी नहीं होता साढ़े को, एक डेंगी नहीं मारी जाती और दावे हम खुदाई के करते हैं। मेरा दोस्त अल्लाह सिर्फ अकेला अल्लाह ही है, बाकी सब कमजोर हैं, मोहताज हैं। तो शहद की मक्खियों को अल्लाह ने हुक्म दिया और क्या कहा, अनितखिदी मिनल जिबाल बुयूतन व मिन अश्शजर व मिम्मा यारिशून, जा तू पहाड़ों पे घर बना, छत्ता बना, दरख्तों पे छत्ता बना, वो मिम्मा यारिशून, और जो लोग अपने बागों में, घरों में, सहनों में छप्पर बनाते हैं, उनके छप्परों में भी जाके तू अपने छत्ते बना। फिर क्या कर, फरमाया कुली मिन कुली समरात, फिर चल जाके जहां फल नजर आए उनमें से रस लेती जा, फसलू की सुबुला रब्बी के जुलूला, अल्लाह, फिर रब के हमवार किए हुए रास्ते पे चल। दूर तक मक्खी जाती है, वापस आने का रास्ता उसको भूलता क्यों नहीं भूलता, इसलिए कि कुरान कहता है सुबोला रब्बे के जुलोला, तेरे रब ने तेरे लिए रास्ता क्या किया हुआ है, हमवार किया हुआ है, हमें नजर नहीं आता, उसको अपना रास्ता फिजा में भी नजर आता है। फिर जाके क्या कर, फिर उसके वजूद से अल्लाह शहद निकालता है। हिंदुस्तान के एक आलिम गुजरे हैं, बड़ी किताबें लिखी है, मौलाना वहीदुद्दीन खान, उनकी ये किताब पढ़ रहा था, अजीब बात लिखी है, इस आयत को कोट करके एक अजीब बात लिखी, कहते हैं शहद बड़ा शौक से इस्तेमाल करते हो, खाते हो, बड़ी आला चीज है, कभी आपने देखा है कि ये कौन सा प्रोसेस होता है जिसके बाद ये बनता है? वो कहने लगे तकरीबन 30 लाख उड़ाने भरती है शहद की मक्खी एक पौंड शहद बनाने के लिए, तहकीक से साबित किया, कितने हजार लाख मील का रास्ता फासला तय करती है, यानी टोटल उसका आना जाना लगा रहता है एक पौंड शहद बनने के लिए। फिर शहद ऐसे ही बन जाता है? नहीं,
फिर वो उसके लिए खाने बनाने के बाद वो रस ला के जब फेंक देती हैं, डाल देती हैं, तो रस इब्तदान शहद नहीं होता, ये पतला होता है, इसमें पानी ज्यादा होता है। तीन हिस्से तकसीम किया जाता है, दो हिस्से खुश करके उड़ा देती हैं मक्खियां पर मार के, पंखे की तरह पर मारती मारती बिन बिनाहट होती है ताकि उससे पानी खुश्क हो जाए। फिर जो तीसरा हिस्सा बनता है उसको मुंह में डालती है, निकालती है और शहद के अंदर जायका अल्लाह पैदा कर देता है, फिर उस खाने को वो सील पैक कर देती है, जिसमें शहद बनता है उसको पैक कर देती है, और पैक करने के बाद आप जैसे लोग पहुंच जाते हैं उसको लेने के लिए, कुरान कहता है तुम खाते हो शिफा उसमें मैं डाल देता हूं। क्या रब की पहचान के लिए यह दलील काफी नहीं है? इतनी मिठास कहां से लाई है उसने? मेरा दोस्त, ये सारी रब की पहचान की दलीलें हैं, रब को पहचानिए। और अगर दूर जाता है, दूर नहीं तो कम से कम अपने वजूद ही को देख ले, अल्लाह ने तुझे कैसे पैदा किया है। ये मेरे सामने अल्लाह का कुरान है, कुरान क्या कहता है, वलकद खलकनल इंसाना मिन सुलालतिन मिन तीन ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين। अठारवां पारा सूरतुल मोमिनून, पहला पहला सफा अठारहवें पारे का, और आयत नंबर है 14 कुरान के, 13 कुरान क्या कहता है, वलकद खलकनल इंसाना। सुनना गवारा करेंगे, चार आए दिल की या बस कर दूं? अगर दिल करता है तो कह दो सुभान अल्लाह। फरमाया वाला कद खलकनल इंसाना, अल्बत्ता तहकीक हमने पैदा किया इंसान को, मिन सुलालत मिन तीन, मिट्टी के खुलासे से, किससे, मिट्टी के खुलासे से पैदा किया आदम अलैहिस्सलाम को, फिर उनकी नस्ल की पैदाइश को कैसे करार दिया, थुम्मा जअलना जअलनाहु नुतफतन फी करारिम मकीन, पहले इंसान आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया, फिर उनके बाद उनकी नस्ल की पैदाइश को अल्लाह ने एक कतरे से करार दिया, फिर उस एक कतरे को अल्लाह ने माँ के पेट में महफूज जगह रख दिया, फिर उस एक कतरे पे 40 दिन गुजरते हैं, तो 40 दिन गुजरने के बाद वो एक कतरा लोथड़ा बन जाता है, जमा हुआ खून बन जाता है, क्या बन जाता है, पानी से जमा हुआ खून बन जाता है। फखलकनन नुतफता, फरमाया थुम्मा खलकनन नुतफता अलकतन, वो जमा हुआ खून उस पे 40 दिन गुजरते हैं, तो फखलकनल अलकतम मुज़गतन, अल्लाह उसे एक लोथड़ा बना देते हैं, फिर अल्लाह उस लोथड़े से हड्डियां बना देते हैं, फिर हड्डियों पे थुम्मा कसौनल इज़ाम लहमा, उस पे गोश्त चढ़ा देते हैं, गोश्त चढ़ने के बाद उसकी सूरत बन जाती है, मुकम्मल इंसान बन जाता है। फखलक, फरमाया फअंशुम्मा अंशअनाहु खल्कन आखर, फिर उसे नई तखलीक में पैदा कर देते हैं, 11 महीने 9 महीने जितना रब को मंजूर होता है रहता है माँ के पेट में, जब ये बाहर दुनिया में आता है, कुरान कहता है सुम्मा अंशअनाहु खल्कन आखर फतबारकल्ला।
मुझे जवाब देंगे कि नहीं देंगे? देंगे ना। फिर मैं कहता हूं कि इंसान को कतरे आप को खून बनाने वाला कौन है, खून को लोथड़ा बनाने वाला कौन है, और उसे गोश्त की बोटी बनाने वाला, फिर उसमें हड्डियां पैदा करने वाला अल्लाह, हड्डियों पे गोश्त चढ़ाने वाला अल्लाह, उसके बाद रूह डाल के मुकम्मल इंसान पैदा करने वाला। तो जब ये सारा कुछ करने वाला अल्लाह फतबारक अल्लाह, तो बरकतें देने वाला भी अल्लाह। फिर बरकत कौन देता है? फिर लोग कहते हैं सारी सारी तुहाड़ी बरकत है। भाई तुहाड़ी कड़ी बरकत है भाई? बरकतें कौन देता है? कोई कहता है जी इधर लुहाब डाल दो बरकत हो जाए, कोई कहता है इधर कदम रखो तो बरकत हो जाए, कोई कहते हैं कब्र की मिट्टी में बरकत है, कोई कब्र से तेल ला रहा है बरकत है, कोई वहां से नमक ला रहा है बरकत है। ये अजीब अजीब। हमारे यहां एक पीर था। क्या था? पीर था। हम छोटे छोटे थे, खेलते थे जो सड़क पे उसको लेके जाते, ना वो तांगे में जाता ना सुजुकी की गाड़ी में, वो हमेशा अपने मुरीदों के कंधे पे चढ़ के जाता था। उसको कंधे पे उठाते थे, वो ऐसे उसको लेके जाते, और जब एक थकता ना तो दूसरा रेडी होता, तो वो फौरन दूसरे पे चढ़ जाता, उसके कंधे पे बैठ जाता। वो थकता तो तीसरा तैयार होता, उसके कंधे पे बैठ जाता। फिर ये 50-60 मुरीद उसको लेके चलते। इसी पे बस नहीं, हजरत साहब को अगर तकाजा आता, पेशाब की जरूरत होती, तो टैंकी मुरीद के ऊपर ही खाली कर देता था पूरा। तो हम सोचते कि अभी शायद मुरीद को गुस्सा आएगा, मैंने तुझे उठाया और तूने ऊपर से ये काम कर दिया। इसके बजाय वो ऊपर से उसके पेशाब बहता, नीचे से ऐसे चुल्लू भर के अपने ऊपर ऐसे मलते, कहते ये तो बरकत है। तो इधर भी बरकत तलाश करता है। ये वजह क्या है? ये दर बदर कभी लुआब में, कभी पेशाब में, कभी कदमों में, कभी पाओं में, कभी जूतों में, ये बरकत इसलिए तलाश करता है कि इसको रब की पहचान नहीं है, कुरान नहीं पढ़ा। कुरान पढ़ा होता तो कुरान कहता है तबारक अल्लज़ी नज़ल अल-फुरक़ान अला अब्दिहि लियकून लिल-आलमीन नज़ीरा, تبارک الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا فتبارك الله احسن الخالقين تبارك اسم ربك ذي الجلال والاكرام تبارك الذي بيده الملك اور جب نماز پڑھتے ہو تو کہتے ہو سبحانك اللهم وبحمدك आगे व तबारा कसम का अल्लाह बाबरकत तेरा नाम है। फिर जब आप पढ़ते हो दरूद पढ़ते हो तो कहते हो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद। क्या माना है? अल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बरकतें नाजिल कर। दुरूद में हर वक्त ये जुमला कहता है तो फिर मान जा कि मुहम्मद अरबी को भी बरकतें देने वाला कौन है? अल्लाह है। उन्हें भी बरकतें अल्लाह देता है। मेरा दोस्त, आपको एक और हदीस सुना देता हूं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सफर पर हैं, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला नु फरमाते हैं फकल्लल मा, पानी कम हो गया। पिए तो वजू के लिए नहीं बचता, वजू करें तो पीने के लिए नहीं बचता। तो क्या फरमाया सहाबा किराम ने? कहा के रसूल पानी नहीं है। फरमाया अगर किसी के पास मशकीजे में, थैले में, गड़े में, कुछ बोतल में है तो ले आओ थोड़ा थोड़ा। वो सारे थोड़ा थोड़ा ला के जमा कर दिया। सैकड़ों साहबा किराम हैं, बुखारी मुस्लिम। नबी अलैहिस्सलाम ने हाथ रखा उस मशकीजे में, क्या रखा?
हाथ रखा, सहाबा देख रहे हैं आपने हाथ रखा, आपकी उंगलियों से पानी के चश्मे जारी हो गए और ऐसा चश्मा जारी हुआ कि सैकड़ों सहाबा वजू भी कर लेते हैं, गुसल के लिए पानी ले लेते हैं, अपने मशकीजे भर लेते हैं, जो बात करने लगा हूं समझ में आ जाए तो कह देना सुभान अल्लाह। क्या फरमाते हैं अल्लाह के पैगंबर, हय्याल तहूरिल मुबारक, ओ लोगो आ जाओ मुबारक पानी ले जाओ। नहीं समझा, क्या ले जाओ? मुबारक पानी ले जाओ, पानी में बरकत है, लेकिन अकीदा ठीक रखना, हाथ तो मेरा है, वल बरकत मिनल्लाह, बरकत अल्लाह ने डाली है। बरकत किसने डाली है? अल्लाह ने डाली है। मेरा दोस्त, ये कुरान आपको तारुफ करवाता है कि तुझे माँ के पेट में पैदा किया और कमाल का पैदा किया। कुरान कहता है, हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहाम कैफ यशा। इस आयत को अल्लाह की कसम सुनता हूं कांप जाता है बंदा। फरमाए हुवल्लज़ी, अल्लाह की पहचान चाहता है ना, वही जात अल्लाह है, युसव्विरुकुम, जो तुम्हारी सूरतें बनाता है, फिल अरहामे, माओं के पेट में, कैफ यशा, जैसे चाहता है। किसी से पूछता है जी कि बाप की तरह बना दूं? ये माँ पर गया, नाने पर गया, मामे पर गया, चाचे पर नहीं, किसी से पूछता नहीं। और अहमद जमशेद अपने अंदाज में कहता है, दुनिया में पानी का कमाल तो ये है कि पानी तस्वीर को मिटाता है, अखबार पे तस्वीर पे पानी डाल दो, तस्वीर को पानी मिटाता है, ये पानी का कमाल है। और पानी ही पे तस्वीर बनाना मेरे रब का कमाल है। तुम्हारी तस्वीर पानी पे अल्लाह ने बनाई। युसव्विरुकुम फिल अरहाम कैफ यशा, आज तुम कहते हो जी तस्वीर बनानी है, जरा रोशनी में आ जाओ अच्छी बनेगी। क्या ख्याल है, कितनी मशीनरी लगी, ये कैमरे हैं तरह, ये मैं वैसे ही समझाने के लिए कह रहा हूं। लेकिन रब का कमाल, फरमाया यखलुकुकुम फी बुतून उम्महातिकुम खल्कम मिन बाद खल्किन फी ज़ुलुमातिन सलास। ओ इंसाना, तुम्हें मुख्तलिफ मरहलों में तुम्हारा रब बनाता है, तुम्हारी तस्वीर, फी ज़ुलुमातिन सलास, तीन अंधेरों में। कितने अंधेरों में? तीन अंधेरों में अंदर इंसान की सूरत बन रही है, इंसान तैयार किया जा रहा है। ये कितना बड़ा कारखाना है, यहां तो एक फुटबॉल के लिए सियालकोट जाओ, इतने बड़े बड़े कारखाने, बंदा बीच में घूम घूम के थकता है। और यहां छोटे से कारखाने में कुदरत का सबसे बड़ा शाहकार बन रहा है, इंसान बन रहा है, और तीन अंधेरों के अंदर बन रहा है। दुनिया की हर कंपनी अंधेरा हो रुक जाती है, जलजला हो रुक जाती है, एक यही कारखाना है। माँ चल रही है तब भी बच्चा बन रहा है, माँ दौड़ रही है काम फिर भी बंद नहीं हुआ, माँ सोई हुई है, माँ जागी हुई है, माँ जहां भी जा रही है उसे भी अपने वजूद का पता नहीं कि अंदर क्या बन रहा है। ना किसी पीर की निगाह, ना किसी फरिश्ते की निगाह, ना किसी इंसान की निगाह पहुंचती है अंदर। ये हसीनो जमील इंसान बनाने वाला कौन है? यही अल्लाह है। तुझे रब की पहचान क्यों नहीं होती? जब तू हाथ फैलाने के काबिल नहीं था, रब तुझे नाफ के जरिए रोजी दे रहा था, और अब जब पैदा हो गया और हाथ फैलाने के काबिल हो गया तो गैर के दर पे खड़ा है। मेरा दोस्त, रब को पहचानिए। अल्लाह की कसम, जिस दिन आपने कह दिया रब्बा तेरे दर के सिवा न कोई दर मानता हूं ना मांगता हूं किसी से, उस दिन देख लेना रब तुम्हें किसी गैर का मोहताज भी नहीं करेगा।
یہی وہ سجدہ ہے جو ہزاروں سجدوں سے تمہیں کیا دیتا ہے، نجات دیتا ہے۔ کر کے تو دیکھیے، زندگی باقی، ملاقات باقی۔